तो दोस्तों आज मैं मार्केट गया था। मार्केट से मैं 2 नए मेंबर लेके आया हूँ जिनकी मैं अनबॉक्सिंग करने जा रहा हूँ। तो अनबॉक्सिंग करने से पहले वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब कर दीजिए, जो इनकी डेली अपडेट आपके पास आती रहे। चलो हम अनबॉक्सिंग करना स्टार्ट करते हैं। ये हमारे घर का पहला मेंबर है, सबसे खूबसूरत और कितना प्यारा कलर है। और ये दूसरा मेंबर है हमारे घर का, देखो कितने प्यारे हैं। इनके डेली अपडेट्स के लिए चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कर दीजिए कि आपके पास इनकी डेली नोटिफिकेशन आती रहे।